पेशेंट एजुकेशन चैनल रे आपण मानकर आउ थरे बहुत बहुत स्वागत। एबे जो सीजन चली सर्दी खांसी ठंडा एथिरे देखा जाइछि बहुत लोकन को लंबा समय जाए खांसीटा रही जाए एवं सेटा जल्दी से ठीक हुए नहीं। खांसी रो अलगा भी बहुत गुड़ाए कारण अछि जेमति आस्थमा भी खांसी हे पारे, आपण रेगुलर स्मोकिंग करछंती, पोल्यूशन रे रहउछंती सेथि पई भी खांसी हे पारे, एलर्जी जोगु भी खांसी हे पारे, आपण यदि गैस्ट्रिक रो समस्या अछि सेथि पई भी खांसी हे पारे। बहुत गुड़ाए कारण अछि किंतु बहुत थर ए खांसीटा लंबा समय जाए रही जाए एवं सेटा ठीक हुए नहीं। तो बहुत गुड़ाए मेडिसिन सिरप खाइला पर भी एटा ठीक हुए नहीं। तो आज वीडियो रे हमें जानिबा कोन घरे नेचुरल उपाय अछि जेउटा करिकि आपण खांसीटा को कम करि परिबे। तो आसंतु एई सब जिंस ऊपर डिस्कशन करबा एवं जानिबा कोन कोन नेचुरल उपाय करिकि आपण पर खांसीटा को कम करि परिबे। तो सबठारु फर्स्ट जिंस होछि हनी किंबा महू। महूटा को आपण गोटे ग्लास पानी रे मिसई कि सकाळे पीले आपण को खांसी बहुत कमी जाए। एथिरे एंटी बैक्टीरियल प्रॉपर्टी भी थाए। तो जदि आपनकर थ्रोट रे इन्फेक्शन अछि ताहले एंटीबायोटिक न खाइ कि आपण याकू पी कि भी आपनकर खांसीटा को कम करि परिबे एवं थ्रोट रो पेन टा को भी कम करि परिबे। दुई नंबर जिनस होछि अदा किंबा जिंजर। आपण ताको ठेसी कि भी ता संगे टिके महू मिसई कि किंबा अदा को आपण कच्चा चबी कि भी ता रसटा को आपण को थ्रोट रे गले आपण को थ्रोट रे सूदिंग इफेक्ट रिलीफ मध्य मिलिबो। आपणकर खांसी भी कमी जिवो। थ्रोट रे जो स्वेलिंग थाए जेहेतु जिंजर रे किंबा अदा रे एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण थाए ए स्वेलिंग ता भी कमी जाए, आपणकर सोर थ्रोट जल्दी भलो हो जाए। तो जदि आपण को थ्रोट पेन अछि आ खांसी अछि जिंजर निश्चय खांतु। बहुत थर पेशेंट को आम राति जिंजर चबई चबई कि शोइबा भी एडवाइस करू। से भी जो राति शोइले खांसीटा हुए ये जिंजरटा को चबई चबई कि आपण शोइले तार रस टिके टिके तंटी रे बाजिले भी खांसी बहुत परिमाण जाए कम हो जाए। 3 नंबर जिनस होछि तुलसी। तुलसी रे भी एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण थाए। ताकू भी आपण गरम पानी रे चा बने कि पी परिबे किंबा नहले खाली तुलसी पत्र आपण चबई चबई कि खाइले भी सेथिरे भी आपणकर थ्रोट रे भी रिलीफ हबो एवं आपणकर खांसी मध्य कमी जिवो। 4 नंबर जिनस होछि कला मरीच किंबा ब्लैक पेपर। यार चा बने कि आपण पीले बहुत सूदिंग इफेक्ट मिले एवं खांसी भी बहुत दूर जाए कमी जाए। आयुर्वेदिक रे यार काढ़ा बने कि भी पियंती, आपण भी बहुत थर पी थिबे। तो जदि ट्राई करि नाहंती याकू ट्राई करी कि निश्चय देखंतु आपण खांसी निश्चय कमिबो। 5 नंबर जिनस होछि गार्गल करिबा। थ्रोट रे जदि आपनकर इन्फेक्शन अछि किंबा आपन को लागुछि बारंबार सेठी कफ जमा होछि ताहले आपण दिन को 3 थर गरम पानी रे लूण पके कि गार्गल करंतु। एथिरे भी आपनकर थ्रोट पेन, थ्रोट इन्फेक्शन, टॉन्सिल एवं खांसी चारिटा जाक जिनस भलो कि कमी जिवो। 6 नंबर जिनस होछि स्टीम किंबा बांफ नेबा। एथिरे आपण मुंड ऊपर गोटे गामुछा पके कि गोटे बर्तन रे पानी गरम करी कि ता बाष्पटा को आपण को नाक रे नेले नाक भीतर स्वेलिंग भी कमी जाए, नाक सफा भी हुए, थ्रोट रो स्वेलिंग भी कमी जाए एवं आपणकर पूरा होल रेस्पिरेटरी ट्रैक्टटा मॉइस्चराइज हो जाए एवं सेथिरे भी खांसी कमी जाए। या छड़ा बहुत बेसी पानी भी आपण पियंतु। सब बेले 50 ml 100 ml लेखा गरम पानी, हल्का गरम पानी पिउ थांतु। सेथरे भी आपणकर पेट एवं रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट मॉइस्चराइज हेबो एवं खांसीटा कमियो। तो एटा केतेटा उपाय थिला नेचुरल वे रे जेंति आपण खांसीटा कम करि परिबे। किंतु मने रखिबे जदि बेसी दिन जाय खांसी अछि खाली यही उपाय ऊपर नै कि आपण ता ऊपर पूरा पूरी भरोसा करिके रुहंतु नाही। डॉक्टर को निश्चय थोड़े देखांतु कारण खांसी रो बहुत गुडा कारण हेइ थई पारे। एटा आपनकर ठंडा गस जरूरत हेबो, निमोनिया भी हेइ पारे, चेस्ट भितरे टीबी हेले भी हेइ पारे, आपनकर पेट रे इन्फेक्शन हेले भी हेइ पारे, गैस्ट्रिक अम्लता हेइ पारे, आस्थमा हेइ पारे, पेशेंट सीरियस रोग भी हेइ पारे, आपनकर छाती रे पानी भी जमा हेइ पारे, बहुत तरह एटा कैंसर भी हेइ पारे। तो जमा खाली एई उपाय करी कि बहुत दिन जाय घरे रुहंतु नाही। 2-3 दिन जाय देखंतु, न कमिले डॉक्टर को निश्चय देखा करंतु। हां जदि आपनको खांसी संगे ज्वर भी होछि, ढोक बहुत बेसी कमी जाइछि, निश्वास नेबा को असुविधा होछि ताहले आपण एई उपाय गुडा को ट्राई करंतु नाही। संगे संगे जाय कि डॉक्टर को फास्ट देखा करंतु। जदि डॉक्टर कहिबे कि नाही बेसी चिंतार कथा नाही ताहले आपण घरे आसी कि एई उपाय गुडा करिवे। निज मनरो एई उपाय गुडा को करंतु नाही, आपण को लाभ जगह रे नुकसान हेइ पारे। आशा करछि आज वीडियो रे आपण खांसी ऊपर बहुत जिंस शिखि पारथिबे। जदि आपण को एई उपाय करी कि लाभ देथिबो निश्चय मते कमेंट माध्यम रे जणैबे। पुनी गोटे नुवा वीडियो रे आउ थरे आपण संगे देखा हेबो। से पर्यंत धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद।